अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे अपने अपने घरों में। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। तो चलिए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो यहाँ पे जो है चिकन और लौकी का सालन मैंने तैयार किया था, उसकी रेसिपी आपसे शेयर करती हूँ। तमाम अज्जा को अच्छे से धोकर मैंने जो है कट करके रख दिया था। 1 किलो चिकन और 1 किलो जो है वो लौकी मैंने ली थी। कढ़ाई में 1.5 प्याली मैंने ऑयल शामिल किया। इसमें 2 मीडियम प्याज चॉप की हुई वो शामिल कर दी। साथ में ही मैंने 3 जो है वो हरी मिर्चें, लहसुन और अदरक का पेस्ट बना लिया था। इसमें 1 चम्मच नमक शामिल करके इसको अच्छे से जो है वो मैंने कूट लिया था। यहाँ पे जो है वो लहसुन अदरक का पेस्ट तैयार हो चुका था। साथ ही हमारे प्याज जो थे वो भी गोल्डन फ्राई हो चुके थे। तो दूसरी तरफ जो है वो 2 टमाटर था, थोड़ा सा पानी शामिल करके उसकी भी मैंने प्यूरी बना ली थी। दूसरी तरफ हमारे प्याज जो थे वो अच्छे से गोल्डन फ्राई हो चुके थे, तो उसमें मैंने चिकन को शामिल कर दिया। चिकन को 4 से 5 मिनट के लिए अच्छे से फ्राई किया तेज़ आंच पे। फिर मैंने उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट भी शामिल कर दिया। जब उसकी अच्छे से खुशबू आने लग गई है, चिकन की जो एक स्मेल होती है वो भी ख़त्म हो चुकी थी। 4-5 मिनट के लिए अच्छे से भुनने के बाद फिर इसमें मैंने बेसिक मसाले शामिल कर दिए, जिसमें लाल मिर्च, नमक, हल्दी, धनिया पाउडर, कुटी हुई लाल मिर्च और थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, वो मैंने इसमें शामिल करके इसको 3-4 मिनट के लिए अच्छे से भून लिया था। इस तरह करने से ना मसाले की बहुत अच्छे से खुशबू आ जाती है। फिर इसमें जो टमाटरों की प्यूरी बना के रखी थी वो मैंने शामिल कर दिया। अब अच्छे से इसकी हम भुनाई करेंगे और तकरीबन 1 कप पानी भी मैंने इसमें शामिल किया था। इसमें 1 कप पानी जब मैंने शामिल किया था तो इसको हल्की आंच पे जो तकरीबन मैंने दम पे रख के पकाया था, ताकि चिकन जो हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। यहाँ पे चिकन हमारा जो है वो अच्छे से भुन चुका था, तो साथ में जो है वो मैंने लौकी शामिल कर दी। इसको जो है वो मैंने दरमियाने साइज़ के पीसेस में कट कर लिया था। आप जैसे रखना चाहें आपकी अपनी मर्ज़ी है। अब लौकी को भी 5-10 मिनट के लिए जो चिकन के साथ फ्राई कर लें, ताकि इसमें सारे मसाले जो हैं वो शामिल हो जाएं। यहाँ पे लौकी भी जो थी वो तकरीबन जो है वो डन हो चुकी थी, हाफ़ जो है वो तैयार थी। जब अच्छे से देखा कि चिकन और लौकी जो है वो मसाले के साथ यकजान हो चुके थे, तो फिर इसमें मैंने जो है वो तकरीबन 1.5 लीटर पानी शामिल किया था इसकी जो है ग्रेवी बनाने के लिए। अगर आपको मेरी वीडियो और रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो प्लीज़ लाइक शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए। इसके बाद जो है वो तकरीबन मैंने 1.5 लीटर पानी इसमें शामिल कर दिया था। अब इसमें 3 हरी मिर्चें शामिल करके इसको पकने के लिए रख दिया था। मीडियम आंच पे रख दिया था पकने के लिए। यहाँ पे जो हमारा सालन जो है वो तैयार हो चुका था। मज़ेदार चिकन लौकी का सालन आप भी बनाइएगा, बताइएगा कैसा बना, कमेंट ज़रूर कीजिएगा। यहाँ पे जो है वो पिसा हुआ गरम मसाला जो है वो मैंने इसके ऊपर 1 चम्मच छिड़का था। सालन बिल्कुल हमारा तैयार था। आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक ग्रेवी रख सकते हैं। बहुत ज़्यादा गाढ़ी पसंद है या आपको पतला शोरबा पसंद है, वो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। इधर जी एक बाउल में जो है वो सालन को मैं सर्व कर रही थी। माशाल्लाह से बहुत ज़बरदस्त सालन बना था। इसी तरह आप हमारे साथ बने रहिए, आपकी सपोर्ट से ही हमें मोटिवेशन मिलती है। बाकी अल्लाह ताला हम सबको अपनी ख़ास रहमत के साए में रखे। हमारे मुल्क के जो हालात चल रहे हैं उसमें भी अल्लाह ताला सबको अपनी हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे।